ओ भाई साहब अबे देखो देखो भाई कितना औसम गाइस। बचपन में हम इसी तरह का पेपर प्लेन बना करके उड़ा के काफ़ी ज़्यादा मस्ती किया करते थे, लेकिन गाइस दिमाग में ना अलग ही तरह का आइडिया आते रहता है, क्योंकि भाई एक्सपेरिमेंट चैनल है। तो भाई हमारे दिमाग में एक आइडिया आया, क्यों ना हम एकदम जायंट साइज का पेपर का एक प्लेन बनाते हैं। और ये जो टंकी आप लोग देख सकते हो ना, बहुत ही ज़्यादा ऊंचा है और बहुत ही ज़्यादा बड़ा है भाई। ऐसा लगता है ना ऐसा बेट बॉल का एक मैदान है, जैसा कि आप लोग देख सकते हो कितना ज़्यादा बड़ा एकदम सा पानी का टंकी है। और इसमें हम एक और वीडियो पहले भी बना चुके हैं, अगर उसको देखना है तो भाई डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाकर के देख लेना। और आज का जो वीडियो है ना, इसमें हम एक जायंट साइज का पेपर का प्लेन बनाएंगे और भाई सब यहाँ से ड्रॉप करेंगे। और भाई नज़ारा जो है ना बहुत ही ज़्यादा ऑसम होने वाला है, इसलिए भाई वीडियो का एंड तक ज़रूर देखना। और वो पेपर प्लेन किस तरीके से नीचे जाता है और किस तरीके से हवा में उड़ता है वो भी देखना, बहुत ही ज़्यादा ऑसम रहेगा। तो भाई इस वीडियो को फटाफट से आप जल्दी से लाइक कर दो और हम जो है ना पेपर प्लेन बनाने का काम जो है चालू करते हैं। गाइज तो जैसा कि आप लोग देख सकते हो, हम लोगों ने बहुत ही जल्दी इसको बना करके तैयार कर दिया। काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगा हमको बनाने में, क्योंकि भाई इसको बनाना जो है ना बहुत ही ज़्यादा इम्पॉसिबल काम था। और आप लोग देख सकते हो ये पेपर प्लेन जो है ना वो सूख जा रहा था, मतलब ऐसे वैसे हो जा रहा था। तो इसके लिए हमने नीचे देख सकते हो ये लकड़ी का, बाँस का मैंने कुछ सपोर्टिंग दिया हुआ हो चारों तरफ, और उसके बाद जा कर के ये प्लेन जो है वो इस तरीके से खड़ा हो पा रहा है। तो अभी हम फिलहाल इसको तुरंत से यहाँ से लैंड करवाते हैं और देखते हैं क्या होता है। तो चलो फिर फटाफट से इसको ले करके चलते हैं। और भाई साहब इसकी उड़ने का बारी आ चुकी है, तो आप लोग वीडियो में बने रहो और अभी आप लोगों को फाइनली पता चलने वाला है कि आखिर क्या होता है इसके साथ। भाई साहब देखो, हम यहाँ से इसको ड्रॉप करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा नीचे है, देख सकते हो जैसा कि ये भाई साहब बहुत ही ज़्यादा नीचे है। और अभी इसको हम ड्रॉप करने वाले हैं यहाँ पर से। तो भाई किस तरीके से ड्रॉप करें? हाँ इस तरीके से सही रहेगा। तो भाई जिस तरीके से बचपन में हम जहाज उड़ाया करते थे, सेम उसी तरह से इसको हम ड्रॉप करेंगे यहाँ से। भाई भाई साहब हमें तो पेड़ में फंस गया, हम दोबारा यूज भी नहीं कर सकते।
भाई साहब, अबे तो पेड़ में फंस गया, आप दोबारा यूज भी नहीं कर सकते। सो गाइस कितना ज्यादा औसम था भाई, देखो कितना आराम से प्लेन जो है ना उड़ा और काफी दूर तक गया भाई। देखो एकदम वो पेड़ है ना वहां जाके अटका है भाई, सोच सकते हो आप, मतलब कह सकते हैं ये प्लेन जो था वो सक्सेसफुली हवा में उड़ा और तैरता हुआ भाई साहब कम से कम मेरे को 10 से 15 मीटर दूर तक गया। और इस तरीके का सक्सेसफुल वीडियो सिर्फ आपको सोनू साइंटिस्ट में ही मिल सकता है, इसलिए सोनू साइंटिस्ट को सब्सक्राइब कर लेना। और गाइज भाई इसी तरह का वीडियो हम इस चैनल में लेकर के आते रहते हैं, फुल्ली सक्सेसफुल वीडियो। तो भाई चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को नहीं प्रेस किया हो तो बेल आइकन को भी जरूर से प्रेस कर लेना। मिलते हैं इसी तरह के एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।